जादुई जंगल सुंदरवन में एक छोटा सा ड्रैगन अग्नि रहता था। लेकिन अग्नि के साथ एक अजीब समस्या थी। जब भी वह छींकता, उसके मुंह से आग निकलती। अरे नहीं, मुझे फिर से छींक आ रही है। बचाओ! अग्नि, तुमने तो मुझे जलती हुई गाजर बनाई दिया था। जब अग्नि गांव गया तो लोग और जानवर उसकी छींक से डर गए। उन्हें लगा कि वह खतरनाक है। अरे नहीं, छींकने वाला ड्रैगन फिर से आ गया। ऐसा तो मत कहो मेरे दोस्त। एक दिन गांव में जबरदस्त बर्फीला तूफान आया। लोग ठंड से कांप रहे थे और ज्यादा ठंड की वजह से आग भी नहीं जल रही थी। शायद मैं मदद कर सकता हूं। अग्नि ने धीरे से छींक मारी और इस बार मुसीबत के बजाय उसने एक गर्म आग जला दी। गांव वाले खुशी से तालियां बजाने लगे। उस दिन से अग्नि सुंदरवन का अग्नि रक्षक कहलाने लगा। और फिर अग्नि को अपनी छींक से कभी डर नहीं लगा। उसकी आग से गांव गर्म और सुरक्षित रहा। और जानते हो, तुम भी इस जादुई कहानी का हिस्सा बन सकते हो। बस सब्सक्राइब बटन दबाओ और मजेदार कहानियों का आनंद लो।